छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने के पीछे क्या वजूहात हैं? साइंसी तहकीक से साबित हुआ है कि छींक आने से इंसान के नाक, दिमाग, फेफड़ों और सांस की नाली में मौजूद मुहलिक जरासीम खारिज होते हैं। औसतन एक छींक के साथ 1 लाख से ज़ायद जरासीम इंसान के जिस्म से बाहर निकलते हैं। छींक आने के अमल के दौरान दिल की धड़कन भी बेतरतीब हो जाती है। मज़ीद 12 हदीस मुबारका में बयान है कि अल्लाह ताला ने छींक को पसंद जबकि जमाई को नापसंद फरमाया है। अल्लाह पाक ने इंसान को मोहलिक जरासीमों से महफूज रखने के लिए इस निज़ाम को तरतीब दिया, जिसका हमें शुक्र अदा करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई छींके तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे और अल्हम्दुलिल्लाह को सुनने वाला यरहमुकुल्लाह कहे।